الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورۃ العنکبوت کا بیان آپ سن رہے ہیں. مہربانی, شکریہ. آپ نے سنا کہ وہ لوگ جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو نہیں مانا انہیں کہا گیا اللہ تعالی کافی ہے میرے اور تمہارے درمیان گواہ, آسمانوں اور زمینوں میں جو کچھ ہے وہ سب جانتا ہے, اور وہ جو باطل پر یقین لائے اور اللہ کے منکر ہوئے وہی گھاٹے میں ہیں.
یہ واضح بات ہے کہ حق کو قبول نہ کرنا، سچ کو نہ ماننا کوئی خیر نہیں دیتا، نقصان ہوتا ہے، اور ایسا شخص گھاٹے میں رہتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، اور تم سے عذاب کی جلدی کرتے ہیں۔ عذاب کیوں نہیں آتا؟ ہم غلط ہیں تو ہم پر فوراً عذاب کیوں نہیں آ جاتا؟ ولولا اجل مسمى لجاءهم العذاب، اور اگر ایک ٹھہرائی ہوئی مدت، طے کیا ہوا وقت نہ ہو تو ان پر ضرور عذاب آ جاتا۔ اور یہ عذاب پہ جلدی کرنے والے سن لیں، وَلَا يَأْتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور ضرور ان پر اچانک عذاب آئے گا جب وہ بے خبر ہوں گے۔ قرآن کریم یہ واضح کر رہا ہے کہ کافروں نے یہ کہا کہ ہم ایمان نہیں لائے تو ہم پر پتھر کیوں نہیں برس رہے؟ اللہ نے جواب دیا، عذاب آئے گا تم پر مگر تمہارے کہنے کے مطابق نہیں۔ وہ جو اللہ نے وقت مقرر کیا ہوا ہے اس وقت آئے گا، لیکن تم لوگ بے خبر ہوو گے۔ وہ غیبی عذاب جو منکروں پر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اس طرح نہیں آ رہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی تھی، یا اللہ پہلی امتوں کی طرح میری امت پر عذاب نہ آئے۔ مگر ساتھ ہی بتا دیا ضرور آئے گا جب وہ بے خبر ہوں گے، غافل، غفلت میں گزارنے والا، یاد کر لے کہ وہ اللہ کی پکڑ سے بچ سکتا نہیں۔ ایک مومن کا ایمان ہے کہ میں نے مرنا ہے، اس جہان سے دوسرے جہان میں جانا ہے، وہ موت کے لیے تیار رہتا ہے، یعنی اس کا یقین ہے، وہ موت کو مانتا ہے، لیکن جو منکر ہے، انکار کرنے والا، وہ غافل ہے، اس کی موت اچانک بھلے کتنی بیماری کے بعد ہو، کیونکہ وہ وہاں کی تیاری نہیں کرتا۔ مومن کے لیے یہی ہے کہ رات کو سوئے توبہ کر کے سوئے، پتہ نہیں صبح اٹھنا ہے یا نہیں۔ اس کو کہا گیا کہ اس طرح دنیا میں رہو جیسے
मुसाफिर रहता है, हमेशा के लिए नहीं है ये दुनिया, यहाँ हमेशा नहीं रहना। हमारे जहनों में दुनिया बस चुकी है। हम मुसलमान कहलाने वाले दुनिया से ज़्यादा लगाव रखने लग गए। इस दुनिया से हमें जो ताल्लुक जिस तरह रखना था हमने उससे ज़्यादा कर दिया, ख्वाहिशात की चादर को फैला दिया। जबकि हमारे पास अगले मिनट की गारंटी नहीं है, जमानत नहीं है। हमें पता है हमने यहाँ से किस वक्त जाना है, नहीं मालूम। कब मौत आ जाएगी, नहीं पता। एक ईमान वाले को कोशिश करनी चाहिए कि वो इस तरह रहे कि उसका ईमान उससे अलग ना हो। मैं इस हवाले से दो तीन बातें और कर रहा हूं, फिर अगली आयत पढ़ूंगा। ये जो अहले अरब थे ये रब के मुनकिर नहीं थे, अल्लाह को मानते थे मगर गलत मानते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उन्होंने इनकार किया तो नबी का इनकार किसका इनकार है, अल्लाह का इनकार है। नजर बिन हारिस नाम बताया जाता है, उसके साथी मजाक करते थे, जिसको तमस्खुर, हम अगर गलत हैं तो हमारे साथ ऐसा हो जाए ऐसा हो जाए, उनको बता दिया गया। मुनकरों के लिए अजाब यकीनी है, तुम्हारी फरमाइश पर नहीं आएगा, अचानक आएगा और तुम फिर उससे बच सकते नहीं। समझदार वो है जिसको खतरा नजर आए तो वो एहतियात करे, उससे बचने की काम पर कितना अमल करते हैं, नबी के इरशादात पर कितना अमल करते हैं। एक समझदार आदमी होगा, उसको कोई मुश्किल पेश आती है, वो 10 से मशवरे करता है, मैं मुश्किल से बच जाऊं, मेरा काम हो जाए, लोगों के मशवरे मान लेता है। ऐ ईमान वाले, तुझे रब सिखा रहा है और तू नहीं मानता। तेरा रब तेरी भलाई के लिए ही अहकाम दे रहा है और तू सुनता नहीं। अल्लाह को मानता है मगर अल्लाह की नहीं मानता। तो बताइए, मुसलमान कहलाकर हम भी गफलत में हैं या नहीं? ये कोई समझदारी की बात नहीं। दूसरी बात ये करनी है कि अजाब अल्लाह की तरफ से हमें जो तकलीफ आए। आज कौन है जो ये कहे कि अल्लाह ने जो करना है कर ले।
नौजवान या दूसरे गाफिल लोग इस तरह के देख लेंगे क्या होगा। अल्लाह की दी हुई तकलीफ से हम अल्लाह की रजा के बगैर निकल सकते नहीं। सर में दर्द हो जाए, आपको पता है पेन किलर दर्द काटने वाली दवा बाजार में है, आप जाएं दवा ले लें, फायदा ना हो 20 दवाएं बदल लें, फायदा ना हो, क्या कर लेंगे आप? अल्लाह चाहे तो बगैर दवा के भी ठीक कर सकता है, अल्लाह चाहेगा दवा असर करेगी, अल्लाह नहीं चाहेगा तो दवा असर नहीं करेगी। अल्लाह ताला से टक्कर लेना या ये कहना कि नहीं देख लेंगे, कितनी जुर्रत का कलिमा है। जो ऐसा कहता है बताएं क्या उसको हम समझदार कहेंगे? नहीं। अगली बात ये कि हमें दुनिया में जितना वक्त गुजारना है वो अल्लाह की तरफ से मुकर्रर है, मैं और आप तय कर सकते नहीं। पैदा होने की तैयारी हम नहीं कर सके कि हम कैसे पैदा हों, मौत कैसे आए उसके लिए हम तैयारी कर सकते हैं कि ईमान की हालत में आए, पाकीज़गी की हालत में आए, हम उसके लिए कुछ ना कुछ एहतमाम कर सकते हैं अगर चाहें। जो लोग मौत से गाफिल हैं उनकी ज़िंदगी, उनको कोई फ़ायदा नहीं दे रही। अल्लाह फरमा रहा है अजाब आएगा जब वो बेखबर होंगे। कितनी बड़ी बात है कि अचानक पकड़ होगी और पता भी नहीं चलेगा और बचने की कोई सूरत भी नहीं होगी। तो अब समझदारी का तकाजा यही है कि मैं सच को कबूल कर लूं, उसका पाबंद हो जाऊं, वरना घाटे में रहूंगा। अल्लाह फरमाता है यस्ताजिलूनका बिल अज़ाब, तुमसे अज़ाब की जल्दी मचाते हैं। वइन्ना जहन्नम लमुहीततुम बिल काफिरीन, और बेशक जहन्नम घेरे हुए है काफिरों को। पहली बात तो ये कन्फर्म हो गई कि बगैर ईमान के बख्शिश, ऊंची कह दीजिए, नहीं होगी। जन्नत में जाना बगैर ईमान के हो सकता अच्छे आमाल बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले ईमान। आमनू का लफ्ज़ पहले है, अमेलो सालेहात का लफ्ज़ बाद में है। अगर ईमान नहीं है, आप कहेंगे काफिर बहुत अच्छे अच्छे काम करते हैं लोगों की भलाई के लिए, उनको दुनिया में सिला मिलता है, उनका अजाब उस वजह से कम होगा, लेकिन बख्शिश हो सकती नहीं।
खुद फरमा दिया जहन्नम घेरे हुए है काफिरों को। यौमा यगशाहुमुल अज़ाबु मिन फौकिहिम वमिन तहति अर्जुलिहिम। जिस दिन उन्हें ढांपेगा अजाब उनके ऊपर और उनके पांव के नीचे। वयकूलु ज़ूक़ू मा कुंतुम तअमलून, और फरमाएगा चखो अपने किए का मजा। सूफियाए किराम जो अल्लाह के लिए खालिस हो जाते हैं, उनका कहना है कि कोई शख्स कुफर में इनाद दुश्मनी को कहते हैं या बदकारियों में फंसा हुआ है, तो वो ये समझे कि ये दुनिया का दोज़ख है। जिसको मौत याद नहीं, उसके बाद जवाब देना याद नहीं, और वो बदमस्त है बुराई में गुम, तो वो ये याद रखे कि ये दुनिया में उसके लिए दोज़ख है। ईमान और नेक अमल दोनों बातें दोहराइएगा, ये मोमिन के लिए दुनिया में जन्नत है। मुनकर के लिए अगर वो चीज़ें दोज़ख हैं तो ईमान और नेक अमल मोमिन के लिए जन्नत है। दोज़ख और जन्नत में हमारे आमाल जजा और सजा। जन्नत किसको मिलेगी? ईमान वाले को, नेकी वाले को। दोज़ख किसको मिलेगी? मुनकर को, नाफरमान को, जिस पर रब का कहर गजब होगा वो सजा पाएगा, जिस पर रब का फजल होगा वो जजा पाएगा। हदीस शरीफ में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से उसका फजल मांगा करो, अल्लाह से उसका फजल मांगा करो। अल्लाह को वो बंदा बहुत अच्छा लगता है जो उससे उसका फजल मांगता है। और साथ ही एक हदीस में फरमाया कि कयामत के दिन लोग बख्शे जाएंगे अल्लाह के फजल से, अल्लाह के फजल से। आपको वो बात सुनाई थी, एक शख्स अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुआ, उसने कोई गुनाह नहीं किया था, उसके नामा आमाल में कोई बुराई नहीं थी, अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों से इसको मेरे फजल से जन्नत में ले जाओ। वो बंदा कहने लगा फजल की क्या बात है, तो अदल है, मैंने कोई गुनाह नहीं किया, ये तो अदल है, जब मैंने गुनाह नहीं किया तो मुझको जन्नत मिलनी चाहिए।
जब उसने ये कहा तो हुक्म हुआ इसको मेरे अदल से दोजख में ले जाओ, दोजख में ले जाओ। अब वो परेशान, मैं तो ये समझ रहा था कि मैंने गुनाह नहीं किया, मुझे जन्नत मिलनी चाहिए, ये अदल है। और अल्लाह फरमा रहा है मेरे अदल से इसको दोजख में ले जाओ। वो कहेगा या अल्लाह ये क्या माजरा है। कहा जाएगा सर से पांव तक तुझे वजूद दिया है, कितनी नेमतें दी हैं, बता इनका हक क्या अदा किया है, मेरी किसी एक नेमत का हक बता तूने क्या अदा किया। अब उसके पास जवाब नहीं होगा, माफी चाहेगा तो पता चला बख्शिश होगी तो अल्लाह ताला के फजल से। हम लोग फजल के तालिब, और नबी पाक के लिए क्या फरमाया, वकान फजलुल्लाहि अलैका अजीमा। हैं हबीब, आप पर रब का फजल अजीम है। कोई भी शख्स अल्लाह के सामने अदल के हवाले से खड़े होने के लायक नहीं है। वो किसी सूफी का शेर आपको सुनाया था मैंने, अदल करे ता थर थर कंबन, थर थर कांपेंगे। अगर अल्लाह अदल करेगा तो थर थर कांपेंगे कौन। अदल करे ता थर थर कंबन, उचिया शाना वाले ते फजल करे ता बख्शे जावन, मैं जहे मुँह काले। अगर अदल की बात आए तो अच्छे अच्छे ऊंची शानों वाले भी कांप रहे होंगे, और फजल की बात आएगी तो हम जैसे निकम्मे भी बख्शे जाएंगे। मेरे हजरत साहब ये शेर बहुत पढ़ा करते थे, फारसी का, शेख सादी का। सुनी दम के दर रोज़े उम्मीदो बीम, सुना है वो जो दिन है कयामत का खौफ और उम्मीद के दरमियान वाला। सुनी दम के दर रोज़े उम्मीदो बीम, बदारा बन बदारा बने का बिबख्शद करीम। वो जो दिन इतना सख्त खौफ और उम्मीद के दरमियान वाला दिन, हमने सुना है उस दिन नेकों की बरकत से बुरे भी बख्शे जाएंगे। करम की बातें हैं, शर्त ईमान है। ईमान को बहुत अहमियत देनी चाहिए, ईमान जैसी कोई नेमत नहीं। ईमान के हवाले से मोमिन चट्टान की तरह हो, आंधी आए तूफान आए, उसके ईमान में हलचल ना हो बल्कि वो सलामत रहे, उसकी इतनी एहतियात करें। और शैतान की कोशिश होती है कि
कि इंसान दुनिया से बग़ैर ईमान के जाए, उसका ईमान किसी तरह ले लूँ। और इस ईमान की हिफाजत होती है तो अल्लाह वालों के ज़रिए होती है। अल्लाह वालों से ताल्लुक़ हो तो फिर आखिर वक्त में ईमान की हिफाजत होती है, वो बचाते हैं। अब दूसरी बात जो हमने समझनी है वो ये कि हम लोग दो समतें बताई गई ना, ऊपर से और पांव के नीचे से। अजाब ढांपेगा यानी अजाब की पकड़ आएगी, आपका वहमो गुमान भी नहीं होगा कब कहां कैसे, और वो अचानक या ऊपर से या पांव के नीचे से। बड़ा अकड़ते हैं जमीन पर, ऐसे चलते हैं जैसे जमीन फाड़ देंगे। दूसरों को कहते हैं जानते नहीं हो, बड़े बड़े बोल बोलते हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे, यूं होगा वो होगा। ए बंदे, पानी का बुलबुला है तू, हवा निकली तो सब खत्म। अल्लाह से डर, तेरे अंदर रब की तरफ से मेहरबानी हो गई, ईमान आ गया तो अपने इस ईमान की हिफाजत कर। हमारी बोलचाल, रहन सहन, मेल जोल, लेन देन हमारी तबीयत जाहिर करता है। वादे का कितना पाबंद हूं, मिजाज का कैसा हूं, अखलाक कैसे हैं, ये हमारी चीजें जाहिर हो जाती हैं। ईमान वाले के अंदर आजिजी होगी, अकड़ नहीं होगी। जो शाख झुकती नहीं है टूट जाती है या नहीं, आजिजी सीखनी है। और हर लम्हे डरना है। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आम लोग नमाज पढ़ के कहते हैं या अल्लाह कबूल कर ले, या अल्लाह कबूल कर ले। वो फरमाते हैं नेक लोग नमाज पढ़ के कहते हैं या अल्लाह मुआफ कर दे, या अल्लाह। फर्क क्या है? हमारी नमाज कैसी है वो हमें पता है, हमारे सामने, मगर हमें हकायक का, चीजों की असलियत का नहीं पता। तो हम अपने घुमंड में छोटी सी नेकी को भी हम समझते हैं नहीं बहुत कर लिया। वो अल्लाह वाले बहुत कुछ करके भी कहते हैं हम कुछ कर सके नहीं। नमाज पढ़ी है मौला तेरी दी हुई तौफीक से, बहुत सी कोताहियां हो गई होंगी, मुआफ फरमाते हैं। ये रवैये कहाँ से आते हैं? ये नेक लोगों की सोबत में आते हैं। अल्लाह ताला जिस पर मेहरबान हो, मेरे हजरत साहब फरमाते थे अल्लाह जिस पर मेहरबान हो अपने नेक बंदे से, अपने प्यारे बंदे से मिला देता है। जिस पर मेहरबान हो जाए अल्लाह, उसको नेकी की तौफीक मिल जाती है। अजाब से हर वक्त डरते रहना चाहिए। या इबादी अल्लज़ीना आमनू इन्ना अर्दी वासिअतुन फ़इय्याय
वासियातुन फैया फाबुदून। ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए, बेशक मेरी जमीन वसी है, कुशादा है, तो मेरी ही बंदगी करो, मेरी ही इबादत करो। अल्लाह ताला का हक है कि उसके सिवा किसी को इबादत के लायक न समझा जाए, न माना जाए। मक्का मुकर्रमा में जब मुसलमानों पर जिंदगी तंग की गई, अरसाए हयात यानी जिंदगी उनके लिए मुश्किल बना दी गई, तो अल्लाह ने फरमाया, अगर खुले बंदों आज़ादी से यहाँ इबादत नहीं कर सकते, कुफार तुम्हें रोकते हैं, मारते हैं, तो हमारी ज़मीन बहुत फराख है, यहाँ से हिजरत कर जाओ और ऐसी जगह रहो जहाँ तुम्हें इबादत के लिए आज़ादी हो और जिस्मानी हिफाजत भी हो और तुम्हें वहाँ पर कोई रुकावट ना। हिजरत ये लफ्ज़ आपने सुने हुए हैं, माइग्रेशन कहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह चले जाना। उसके लिए दो चीजें, कितनी? अपने ईमान की हिफाजत के लिए और आजादी से इबादत के लिए। फिर सुन ले, ईमान की हिफाजत के लिए और आजादी से इबादत के लिए। मक्का मुकर्रमा में अल्लाह का घर, जमीन पर पहला घर, लेकिन कुफार मक्का, मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों पर कौन सा जुल्म था जो नहीं ढाया था? अल्लाह अपने हबीब के गुलामों से फरमाता है, सुनो, मेरी जमीन बहुत फैली हुई है, इबादत मेरी ही करनी है, मुश्किल पेश आ रही है, यहां से निकल जाओ। मुसलमानों ने मदीना मुनव्वरा हिजरत की या नहीं की? अब अपने ऊपर लीजिए, हम लोग अपने ऊपर लें। हिंदुस्तान जब तक तकसीम नहीं हुआ था, मुसलमान वहां रहते थे, 800 साल हुकूमत की थी मुसलमानों ने, मुख्तलिफ खानदान, आखिरी जो थे मुगल थे। कैसे बादशाह थे, कैसी हुकूमत की, उस पर गुफ्तगू नहीं। मगर उसी हिंदुस्तान से हम लोग हिजरत करके पाकिस्तान आए या नहीं आए? अब मेरा एक सवाल, क्यों आए? बहुत बड़ी तादाद में मुसलमान वहां रहते थे, मस्जिदें थीं, मदरसे थे, हज को भी जाते थे, रोजे भी रखते थे, अजाने भी होती थी, क्यों आए? कि मुसलमानों को उनके दीन के मुताबिक अमल करने की आजादी पूरी तरह नहीं थी, कानून दूसरों के थे, हिंदुओं के थे, अंग्रेजों के थे। अब जरा मेरी बात सुनना, पाकिस्तान बना के हमने क्या किया? कौन से कानून है हमारे यहां?
पूछ रहा हूं आपसे, हमने क्या किया? हमारे जहन अभी भी उनके गुलाम हैं, उन्हीं से पैसे मांगते हैं, उन्हीं से फिर हमें पॉलिसियां मिलती हैं, ये करो ये करो ये करो। आपके एक सदर साहब ने तकरीर करते हुए कहा, सूद के लिए गुंजाइश निकालो। पाकिस्तान का सदर और इतनी बात करे, जहां सुप्रीम लॉ कुरान और सुन्नत हो, और वो ये कहे कि नहीं जी, सूद के लिए कोई रास्ता निकालो, कोई गुंजाइश निकालो। दूसरे सदर साहब आए तो उन्होंने स्कूल कॉलेज की जो किताबें थीं उनके निसाब से जिहाद की आयतें निकाल दी। इसलिए बनाया था पाकिस्तान, पूछ रहा हूं कहां हैं हम लोग? हमारे घरों में आज क्या है? हमारे बच्चे कैसा लिबास पहन रहे हैं? हमारी औरतों का क्या हाल है? हमारा कल्चर अपना नहीं रहा। उसके बावजूद हम कहते हैं नहीं, जन्नत हमारी है। याद रहे, अल्लाह की बंदगी करनी है, अल्लाह के किसी दुश्मन का कहना मान सकते? कितनी नाजुक बात है। नबी के पास शैतान आया, कलिमा पढ़े। नबी ने जवाब दिया, एक बार नहीं हजार बार पढ़ूंगा कलिमा, तेरे कहने से नहीं पढ़ूंगा, तेरे कहने से नहीं पढ़ूंगा, कहीं अल्लाह इस बात पर नाराज ना हो जाए, मेरे दुश्मन का कहना क्यों माना है? कुछ समझ आ रही है बात आपको? हम लोग सारे मगन, सुबह होती है शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। हम में से कितने लोग हैं जो रोजाना अपना जायजा लेते हैं, आज मैंने 24 घंटे में क्या किया है, कितनी नेकियां की हैं, कितनी नाफरमानियां की हैं, क्या खोया है क्या पाया है? कितने हैं हम में से? जिंदगी है 100 साल, कोई होगा जो 100 से ऊपर जाते हैं अक्सर। मगर हम ईमान की अगर कदर नहीं है तो जान लेना चाहिए, फिर हम जैसा ना समझ कोई और नहीं। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान को मौत का मजा चखना है। क्या करना है? चखना है, खाना नहीं, चखना है। ये मौत फना कर देने का नाम नहीं है, ये मतलब नहीं कि खत्म, जायका चखा है। अगली तरफ जाकर वहां आपने देखा हो, फोटो भी देखते हैं, घरों में भी देखा हो, बाजों के चेहरे पे मुस्कुराहट होती है मौत के वक्त, बाजों के चेहरे पे करख्तगी होती है। आपको अच्छी चीज चखने को मिले तो मुस्कुराहट आएगी, कोई सख्त चीज आपने तो आपको चेहरे की वो आपकी बनावट बताएगी कि नहीं अच्छा नहीं लगा आपको। इससे अंदाजा कर लो, ईमान वालों को मौत आती है वो मुस्कुराते हैं, बदअकीदा को मौत आती है उनके चेहरे भयानक हो जाते हैं। अगर ईमान अंदर रहेगा
उसकी वजह से आपके चेहरे पे भी असर आएगा। दिल खुश होता है तो चेहरे पे भी उसका असर आता है ना। सुम्मा इलैना तुरजाउन, फिर हमारी तरफ ही फिरोगे। हर जी नफस, सांस लेने वाला बिल आखिर उसने मौत का जायका चखना है। तुम्हें अगर कहीं आसानी नहीं, ऐसी जगह चले जाओ जहां तुम्हें इबादत की आजादी हो, तुम्हारा ईमान महफूज हो, जहां इबादत की आसानी नहीं वहां से हिजरत करना फर्ज है। हिजरत करना वहां नहीं रहना चाहिए। हमारे बहुत से लोग बैरून मुल्क जाके रहना पसंद करते हैं। ओ जी पाकिस्तान में ये है ये है ये है, यूरोप चले जाएंगे, दूसरे मुल्कों में चले जाएंगे, बाहर जाके रहने वाले वहां रहने की बहुत बड़ी कीमत देते हैं। या ईमान चला जाता है, या इज्जत चली जाती है, या औलाद चली जाती है, या सेहत चली जाती है, या दौलत चली जाती है। इनमें से एक चीज जरूर किसी के लिए सारी आजमा ले। वहां बच्चे पैदा हुए, पले बड़े, अब वो उनके हो गए, आपके नहीं रहे। उनके तौर तरीके, उनके मिजाज, उनके मुताबिक। मक्का मुकर्रमा से मुसलमानों ने हिजरत की थी, मदीना गए थे ईमान की हिफाजत के लिए, इबादत की आजादी के लिए। जो सिर्फ जिस्मानी आराम या हिफाजत के लिए, जिस्मानी हिफाजत या आराम के लिए हिजरत की जाए वो नहीं। बुखारी शरीफ की पहली हदीस, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल नियतों के साथ है, अमलों का दारो मदार। सहाबा ने हिजरत की नबी पाक के साथ, एक सहाबी ने हिजरत की एक औरत से निकाह के लिए, तो वहां जाके मैं फला औरत से निकाह करूंगा। हदीस ने बता दिया उसको हिजरत का सवाब, उसको वो औरत मिल जाएगी, सवाब नहीं मिलेगा। आपसे किसी से अगर पूछ लूं असल हिजरत किसको कहते हैं, कोई अगर बताए तो बड़ी मेहरबानी। बहुत अच्छी बात, माशाल्लाह। गुनाहों से हिजरत करना, किससे हिजरत करना, अल्लाह की तरफ, ये सबसे बड़ी हिजरत है, ये असली हिजरत है। गुनाहों को छोड़े, अल्लाह की तरफ आए, ये असली हिजरत है। इसीलिए सूफिया अपने आप को मुहाजिर इलल्लाह, अल्लाह की तरफ हिजरत करने वाले कहलाते हैं। जहन में रहे
ये जो आपका वजूद है इसने मौत का जायका चखना है। वो लम्हे भर का हो, सेकेंडों के लिए हो, चखना है। रूह निकलेगी बदन से, दूसरे जहान में आप मुंतकिल हो जाएंगे, और फिर के किसकी तरफ जाना है तो पहले ही चले जाएं अल्लाह की तरफ। वो जो है ना मूतू कबला अंतमूतू, मरने से पहले मर जाओ। मौत आनी है नफ्स को, वो नफ्स को पहले ही मार देते हैं, इसीलिए फिर वो मरते नहीं। मरने से पहले मर जाओ, ख्वाहिशात गलत ख्वाहिशात को, नफ्स को मार दो। तो मौत आनी है नफ्स को, मौत का जायका चखना है नफ्स ने, तो नफ्स पहले ही मर गया, अब मौत किसको आनी है। इसीलिए अल्लाह वाले मर कर भी मरते मरते नहीं। हमारे सामने मिसालें हैं मगर हम समझते। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हर जिंदा मखलूक को मौत है, वो इंसान हो, जिन हो, फरिश्ता हो, माँ से वल्ला अल्लाह के सिवा जो कुछ, इनको फना है, इनको फना है, खा जानदार हो या ना हो। इसीलिए यहां नफ्स फरमाया, फना के जिक्र पर नफ्स नहीं फरमाया, बल्कि वहां फरमाया कुल्लु मन अलैहा फान, अल्लाह के सिवा सब फना होने वाले हैं, बाकी कौन है अल्लाह। तो जो उसके साथ हो जाएंगे उनको भी बका नसीब हो जाएगी, बाकी बिल्ला हो जाएंगे। अंबिया को भी, शुहदा को भी मौत आनी है, मौत मगर फकत आनी है, फिर उसके बाद दायमी जिंदगी है। एक लम्हे के लिए ये हुक्म उन पर पूरा। किताबों में रवायतें मिलती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की रूह मुबारका, अल्लाह के हुक्म से कब्ज की गई, फरिश्ते लेकर जन्नत गए। रूह मुबारका ने अर्ज की, या अल्लाह तेरा नबी से वादा है, वलल आखिरा तो खैरुल्लका मिनल ऊला, आने वाला लम्हा गुजरे हुए से बेहतर होगा, ये बता तेरी इस जन्नत में नबी के जिस्म से बेहतर कोई जगह है, तेरी इस जन्नत में नबी के जिस्म से बेहतर कोई जगह है, नहीं है तो मुझे वापस लौटा दे, क्योंकि तेरा वादा है आने वाला लम्हा गुजरे हुए से बेहतर होगा। रूह मुस्तफ़ा नबी के बदन में वापस आ गई, वो हकीकी हयात के साथ जिंदा है। अल्लाह वालों का मामला अपने जैसा नहीं समझना चाहिए।
मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने समझाया, आपने कितनी मर्तबा सुना हुआ है। वो फरमाते हैं, कारे पाका पाक लोगों को, उनकी बातों को पाक, कारे पाका अज कयास खुद मगीर, कारे पाका रा कयास अज खुद मगीर, अपने ऊपर कयास न कर पाक लोगों की हालत को। नबी भी बशर, हम भी बशर, मुंह फाड़ के क्या कुछ कहते हो, कारे पाका रा कयास अज खुद मगीर, गरचे बाशद दर नविश्तन शेरो शीर। शेर और शीर को लिखो तो एक जैसा, शीन ये रे शेर में, शीन ये रे शीर, फर्क समझ आया या नहीं, लिखने में एक जैसा। मिसालें देते हैं मौलाना रूम, जमीन से जो कुछ निकल रहा है, बांस भी जमीन से निकल रहा है, गन्ना भी जमीन से निकल रहा है, शुगर कैन और बांस बंबू जिसको बोलते हैं, देखने में एक जैसे हैं या नहीं, पूछ रहा हूं। एक खाली है, एक में मिठास है, शक्ल एक जैसी है, हकीकत एक जैसी। उफमते मक्खियां हैं दो, बाग में गई हैं, फूलों का रस चूसा है, एक के पेट में जाके शहद बन गया, दूसरे के पेट में जाके जहर बन गया। उन मक्खियों का साइज शक्ल एक जैसी है, मगर फर्क है या नहीं। मिसालें देते जाते हैं मौलाना रूम, और फिर आखिर में जो बात कहते हैं वो जरा मोहब्बत से सुन लो। वो फरमाते, तुमने ये देख लिया, इतने फर्क तुमको समझा दिए, अब खाना नबी पाक भी खाते हैं, खाना अबू जहल भी खाता है। नबी पाक खाते हैं, उनके अंदर जाकर वो खुदा का नूर बनता है, अबू जहल में जाके वो गंदगी बनता है। फर्क देखना है तो नबी पाक भी काबे में आते हैं, अबू जहल भी काबे में आता है। फर्क ये देखो, अबू जहल आता है तो बुतों के सामने झुक जाता है, नबी पाक आते हैं तो बुत उनके कदमों में झुक जाते हैं। तो ठीक है, नबी बशर है मगर मेरे तुम्हारे जैसे। पाक लोगों की हालत और है, अपने ऊपर कयास कर सकते। नबी पाक की तो बहुत शान है, उनके गुलामों के बारे में पढ़ो तो हैरान रह जाते। और ईमान वाला सोचते रह जाता है, जब गुलामों की ये शान है, आका की कितनी शान हो। समझ आ रही है बात आपको? मौत फना होने का नाम नहीं है। बज़ाहिर कब्र भी आपको ना मिली, चीथड़े उड़ गए, बोटी का भी नहीं पता, जानवर ने खा लिया, समंदर में डूब गए, जमीन का गड़ा जिसको आप कब्र कहते हैं वो भी नहीं आई, मगर उसको बरज़ख कहते हैं, पर्दा। आपको वजूद नजर नहीं आ रहा, मगर अल्लाह ताला ने जो निजाम रखा है उसके तहत जिस रब ने बनाया वो सारा वजूद फिर जमा कर देगा। अल्लाह वाले मरते, ऊंची गई है,
मुझे बातें याद आती हैं अपनी देखी हुई। मेरे हजरत साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह लेटे हुए थे, एक शख्स आया, हजरत जी मुरीद होना है, आप ठेठ पंजाबी बोलते थे, और मैं तू पहले किसी का मुरीद नहीं? उसने कहा जी हूं। क्या हुआ? उसके मुंह से निकला जी मेरा पीर मर गया है। उसके ये कहने की देर थी, हजरत को जलाल आ गया, और मैं पीर नहीं मरा, तू मर गया है। पीर नहीं मरा, तू मर गया पीर मरते। उनकी बात नहीं हो रही है जो कारोबारी इश्तियारी है, असली की बात हो रही है। आजकल तो कारोबार बना हुआ है। हम सबको याद रखना है, मौत का जायका चखना है, और फिर अल्लाह ही की तरफ जाना है, लौटना है। وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ। और बेशक जो ईमान लाए और अच्छे काम किए, जरूर हम उन्हें जन्नत के बाला खानों पर जगह देंगे, उनके ऊंचे मकान होंगे, उनके नीचे नहरें बहती होंगी। खालिदीन फीहा, हमेशा उनमें रहेंगे, हमेशा उनमें रहेंगे। निम अजरुल आमिलीन, कितना अच्छा, क्या ही अच्छा अजर काम वालों का, जिन्होंने सही काम किए उनके लिए कितना अच्छा अजर, जन्नत मिलेगी, नेमतें मिलेंगी, राहतें मिलेंगी। दोनों बातें आईं, फिर वल्लज़ीना आमनु वामिलु सालिहात, वही दो बातें, वो लोग जो ईमान लाए और अच्छे काम किए। ईमान पहले है, ईमान, ईमान, ईमान के मामले में कोई लचक नहीं होनी चाहिए। ईमान नाम है यकीन कामिल का, सही अकीदों का, सही मानने का। किसी चीज़ को हम सही नहीं मान रहे तो फिर इसका मतलब हमारा ईमान दुरुस्त फरमाया। ईमान की 360 निशानियां हैं, ईमान की, जिसमें एक भी होगी बिल आखिर वो जन्नत में चला जाएगा। हज़रत सैयदना अबू बकर अस्सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, हुज़ूर मुझ में कितनी हैं? 360 निशानियाँ हैं ना ईमान वालों, मुझ में कितनी हैं? फरमाया तुझ में सारी है। नबी की गवाही, अंदाज़ा करें ईमान की कदर को पहचाने। हमें ये मालूम है कि मौत सबको है,
मौत सबको है, मगर मौत का बका सबको नहीं। ये नहीं कि जिसको मौत आ गई बस ख़त्म, नहीं। चखने के बाद अल्लाह जिसके लिए चाहे ऐसी ज़िंदगी कि उस जैसी ज़िंदगी यहाँ किसी को हासिल नहीं। क़ुरान में है ना, मन आमिला सालेहन, मिन ज़करिन औ उनसा वहुवा मोमिन, जो कोई नेक अमल करे मर्द हो या औरत, शर्त यह है कि मोमिन हो। फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा, जमीन पर दुनिया में उसने कलिमा पढ़ा, नेक काम किए, ईमान वाला था, चला गया, लोग कहेंगे मर गया, लोग यही कहेंगे वफात पा गया, मर गया। अल्लाह फरमाता फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा, हम उसे पाकीज़ा ज़िंदगी के साथ ज़िंदा रखेंगे। वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलू, और क़यामत के दिन उसको उसके अच्छे कामों का बहुत अच्छा बदला देंगे। सारे मरते, जन्नत के बाला खाने, जन्नत में बहुत बुलंदी मैंने आपको बताया 100 दर्जे हैं जन्नत में, कितने 100, जितनी किसी की नेकियां ज़्यादा होंगी, ज़्यादा अच्छी नेकियां होंगी ईमान वाले की, उसी कदर उसका मकाम ऊंचा और बुलंद होगा। अगर आला दर्जा चाहिए, ऊंचा दर्जा चाहिए, तो फिर ज्यादा नेकियां करें, अच्छे अच्छे काम करें। यहां से आपको ये भी पता चला, नेम अजरुल आमिलीन, आलिमों के लिए अच्छा सवाब, आलिमों के लिए, काम करने वालों के लिए, आमिल जन्नत पाएगा अदल से, और गैर आमिल जन्नत पाएंगे रब के फजल से। अदल और फजल के हवाले से आपको बता चुका, बातें तफसील में जाऊं कुछ जहन में आती हैं, मगर खुलासा यही करूंगा कि हम लोग दुनिया में गाफिल ना रहें, मौत याद रहे, ईमान की हिफाजत करें, और इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की करें। कहीं ऐसी नौबत आ जाए, ईमान बचाना आज़ादी से इबादत करना मुश्किल हो, वहाँ से हिजरत कर जाए। क्या कर जाए? हिजरत। हर वो चीज़ जो हमें अल्लाह ताला से गाफिल करे, हमें उसको छोड़ देना चाहिए। आपको डॉक्टर मना करता है फलां चीज़ आपके लिए अच्छी नहीं, हालांकि वो हलाल होती है, जायज़ होती है, मगर वो कह देता है आपके लिए अच्छी नहीं, आप छोड़ देते हैं।
इसी तरह जो चीज़ अल्लाह को पसंद नहीं है, उसके नबी को पसंद नहीं, वो भी छोड़ देनी चाहिए। यही समझदारी है, इसी में भलाई है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون, वो जिन्होंने सब्र किया और अपने रब ही पर भरोसा रखते हैं। पहले काफिरों का जिक्र हो चुका, कुरान को नहीं मान रहे, नबी को नहीं मान रहे, उनको बताया गया, वो आज़ाब मांग रहे हैं, उसका जवाब दिया गया। अब सहाबा का जिक्र है, ईमान वालों का जिक्र है, तकलीफ़ें उठाई हैं, अल्लाह की राह में तकलीफ़ों को बर्दाश्त किया है, सब्र किया है। सब्र का मतलब तकलीफ जब आए फौरन उसी वक्त, बाद में तो सब्र आ ही जाता है, उस वक्त सब्र करना तकलीफ आने पर। कलिमा शिकायत जबान पर ना लाना, फलाने की है जी उसका 10 गुना सवाब मिलेगा, फलाने की है उसका जनाब 700 गुना सवाब मिलेगा, फलाने की है उसका 1400 गुना सवाब मिलेगा। जिक्र है, मगर फरमाए इन्नमा युवफ़्फ़स्साबिरून अजरहुम बगैर हिसाब, सब्र करने वालों का सवाब बेहद्दो हिसाब है, उसका कोई शुमार नहीं। अब सब्र के वाकयात पढ़ें, किस किस ने कैसे सब्र किया। हज़रत अबू बकर ईमान लाए, कितनी तकलीफ़ें उठाई, हज़रत उस्मान ने कितनी तकलीफ़ें उठाई, सहाबा ने कितनी तकलीफ़ें उठाई, हज़रत बिलाल ने कितनी तकलीफ़ें उठाई, उन लोगों ने सब्र किया, अल्लाह ने कितनी शान अता फरमाई है। तो जो अल्लाह को राजी करे वही कामयाब, जो अल्लाह को राजी करे वही कामयाब है। तो वो जिन्होंने सब्र किया और अपने रब ही पर भरोसा रखते हैं, वकअय्य मिंदा बतिल्ला तहमिलु रिज़्क़ा, और जमीन पर कितने ही चलने वाले हैं कि अपनी रोजी साथ रखते नहीं। अल्लाहु यरज़ुकुहा व इय्याकुम, अल्लाह रोजी देता है उन्हें भी और तुम्हें भी। वहुवा समीउल अलीम, और वही सुनता जानता है, वही सुनने वाला वही जानने वाला। एक परिंदा उड़ता है, कहते हैं एक महीना मुसलसल उड़ता रहता, समंदर के ऊपर उसकी परवाज होती है, न उसकी रफ्तार में फ़र्क आता है, न वो एक मिनट के लिए कहीं रुकता है, वो पूरा महीना एक सम्त से दूसरी सम्त एक रफ्तार के साथ उड़ता रहता है, उड़ता रहता है। किसने बनाया उसको, कुव्वत परवास किसने दी है, बगैर खाए पिए कैसे उड़ा ये।
हमें इतना भी यकीन नहीं है। जानवर अगले दिन के लिए बचा के नहीं रखता, उसको पता है अगला दिन मेरी जिंदगी में है तो मुझे मिलेगा। हम जमा करके रखते हैं फिर भी, और रिज्क का वादा है, रिज्क का, फिर हमें यकीन क्यों नहीं है? मेहनत करनी है रिज्क के लिए, जरूर करनी है, मगर भरोसा किस पे रखना है? तवक्कुल। और अल्लाह ताला करीम है, किसी को मायूस करता। मुझे कोई चीज नहीं मिल रही है, हो सकता है मेरे लिए उससे बेहतर हो, मेरी समझ में ना आ रही हो। इंसान की हर दुआ कबूल हो जाए, इंसान पागल हो जाए। इंसान की हर दुआ कबूल हो जाए तो इंसान, क्योंकि किसी वक्त आप कोई चीज बड़े जोश में मांग रहे होते हैं, घंटे के बाद पता चलता हो, हो यार ये तो गलत चीज थी, शुक्र है मुझे नहीं मिली। हमारी सोच, हमारी समझ, बहुत मुख्तसर, बहुत महदूद। वो रब कितना मेहरबान है, 70 माएं इतना प्यार नहीं करती जितना वो अपने बंदे से प्यार करता है। ये बंदे हैं खुद अपने आमाल बिगाड़ के अपने आप को उसकी रहमत से दूर कर लेते हैं। ये बयान अभी जारी है। मेरी तबीयत पिछले 3-4 दिन से ऐसी नहीं, ये बोल रहा हूं ये भी उनकी बरकत है। इतनी भी हिम्मत नहीं कि बात करूं, लेकिन फिर भी ये थोड़ा सा बयान किया। दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला सेहत अता फरमाए। गुफ्तगू में मुझसे कहीं कोई गलती हुई हो, अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तौबा करता हूँ। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين جمادی الاولی 5वां مہینہ ترتیب میں اپنی گنتی پوری کر رہا ہے اس کے بعد شروع ہوگا جمادی الاخری आप जुमादी उल अव्वल जुमादी उस्सानी कहते हैं। ये महीना हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर का महीना, वो छठा महीना होगा, उसके बाद 7वां महीना रजब शरीफ का। रजब अल्लाह का महीना, शाबान हुजूर का महीना, फिर रमदान हुजूर की उम्मत का महीना। इधर ईसवी तकवीन का साल ये 2022 ये भी अपनी गिनती पूरी कर रहा है। अगला जुम्मा इसी साल में आएगा, उसके बाद 2023 का नया साल शुरू हो जाएगा। अल्लाह ताला हमारे लिए खैर और बरकत वाला बनाए। बातें बहुत हैं, अपना दुख अपना दर्द बयान करता हूँ। सैकड़ों मिलें, फैक्ट्रियां, कारखाने बंद हो गए। महंगाई का जिन बेकाबू है,
जराइम बढ़ते जा रहे हैं और हम सुधरने का नाम नहीं ले रहे। वो जो कुर्सी से महरूम हो गया उसको कुर्सी पाने के लिए जो करना पड़ रहा है वो कर रहा है, हराम हलाल झूठ सच। जिनको कुर्सी मिली हुई है वो कुर्सी को बचाने के लिए लगे हुए हैं। दीन और वतन के लिए कोई भी सच्चा नहीं है इनमें से। गरीब आदमी की हालत क्या हो रही है आप अंदाजा करो। अल्लाह का शुक्र ये बड़ी मस्जिद है, बस मस्जिदें छोटी छोटी 100 आदमियों के लिए, कहीं 200 आदमियों के लिए, कहीं उससे भी कम, गली मोहल्लों में गरीब इलाकों में। उनको 40,000 रुपए के बिजली के बिल आएंगे, कहाँ से लाएंगे वो खर्चे, कहाँ से पूरे होंगे? चंदा तो होता नहीं इतना, मस्जिदें बंद होनी शुरू हो जाएंगी। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कितने घरों में क्या हालात हैं क्या मालूम? आपको फिक्र है खेल होते रहे, सारी कौम खेल में लगी रहे, तमाशों में लगी रहे, फजूल खर्चियां हो रही हैं। हुक्मरान जवाब दे हैं लोगों के सामने भी अल्लाह के सामने भी, मगर उन्हें परवाह ऊंची गई है नहीं है। अच्छा, हम लोग तौबा नहीं कर रहे क्योंकि हम गलत अपने आप को समझ ही नहीं रहे। जी सब जी रहे हैं ना, सब कर रहे हैं ना, हमारा ये हाल हो गया। अपने हालात में अपने अहवाल में हम तब्दीली नहीं करना चाहते। मैं कितने अरसे से हमेशा कहता हूं कि नंगे सर नमाज ना पढ़ा करो, हमारे नौजवान परवाह नहीं करते। टी शर्ट पहन के आ जाते हैं, उस पर जानवर बने होते हैं, नहीं परवाह करते। जाना सबको जन्नत में है। जुम्मे की तैयारी पर कितना सवाब मिलता है हमें शौक ही नहीं है। हम सबको अल्लाह की बारगाह में तौबा करनी होगी सच्चे दिल से, वरना जिस तरह के हालात बना रहे हैं नहीं मालूम ये आपके साथ क्या करेंगे। अल्लाह ताला इस मुल्क के हक में खैर फरमाए, अच्छे हुक्मरान अता फरमाए, मगर हम अच्छे नहीं होंगे तो हुक्मरान कहाँ से अच्छे आएंगे। बहुत से लोगों ने अपने अपने तौर पर तजावीज़ गवर्नमेंट को दी, बातें की, मगर वो सुनते नहीं। अल्लाह ताला खैर फरमाए। सैयद